आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा जब आप खाना खा रहे हों और उसी वक्त आपको जोर से छींक आ जाए और खाना आपकी नाक में आ जाए। लेकिन ऐसा क्यों होता है? आइए इसके पीछे के विज्ञान को समझते हैं। यदि आप खाना खाते समय छींकते हैं तो खाना आपकी नाक से बाहर आ सकता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके मुंह, नाक और गले के मार्ग जुड़े हुए हैं। आमतौर पर आपका नरम तालू नाक के मार्ग को बंद कर देगा और भोजन को ग्रासनली में भेजता है, लेकिन छींक के कारण हवा नाक और मुंह के माध्यम से बलपूर्वक बाहर निकल जाती है और यदि भोजन निगलते समय ऐसा होता है तो हवा का दबाव भोजन को आपकी नाक में धकेल देता है। अधिक दिलचस्प वीडियो देखने के लिए हिस्ट्री गेम चैनल को सब्सक्राइब करें।